ये खस्सी का तो ओ ये भाई पीस साहब कलेजी कितना बनता है। बेहतरीन तो ये एक तरह से हो गया कलेजी है पूरा खस्सी कलेजा। का। भाई साहब कलेजा 15 केजी खस्सी का का कलेजी है कलेजी उसका। हुआ, कलेजा मर्द का होता है। मतलब 15 केजी खस्सी का नाश्ता में कलेजी है लोग भाई यहाँ साहब, मटन खाते लाजवाब। हैं। अब पन्ना भी देख सकते कितना बेहतरीन है, 15 केजी। देखिए जी चुस्ता 15 केजी का। अच्छा, ऐसा ऐसा सब कितना पीस भरा बनने हुआ वाला है, है एकदम अभी? लाजवाब 7 बना बार 8 रखा बार है भाई बनता है साहब। सर। 7-8 इतना बार। जी जी बेहतरीन जी। देखिए, चुस्ता कितना बेहतरीन ये है। खस्सी का तो ये पीस कलेजी बनता है। कलेजी तो तो ये एक लाजवाब तरह है से हो भाई गया साहब, पूरा कलेजा। स्वादिष्ट। कलेजा खस्सी का कलेजी हुआ, कलेजा मर्द का होता स्वाद है। सिर्फ नाश्ता के लिए। बिहार में ही अच्छा, है। नाश्ता में लोग यहाँ मटन खाते हैं। जी आपको जो भी ये खाना 15 हो किलो का है बिहार सर। आइए, 15 मजे केजी। में जी खा के 15 जाइए भाई केजी का साहब, है। लाजवाब अच्छा, ऐसा मौसम। ऐसा कितना बनने वाला है अभी? 7 बार बेहतरीन 8 बना बार हुआ है, बनता है सर। लाजवाब 7-8 यार। बार। जी जी जी।